एक बार एक माँ अपने बचपन के दिन याद कर रही थी। घर में तंगी थी, लेकिन माँ हर रात उसके लिए गरम रोटी बनाती थी। एक दिन उसने देखा कि माँ अपने लिए जो रोटी निकालती थी, वो कभी जाली होती थी, कभी थोड़ी पुरानी। वो बड़ी हुई। एक दिन माँ से पूछा, आप हमेशा जाली रोटी क्यों खाती थी? माँ मुस्कुराई और बोली, बेटा, रोटी जाली थी, लेकिन तेरी खुशी उससे ज्यादा जरूरी थी। अपने लिए छोड़ने से प्यार कम नहीं होता, बढ़ता है। उस दिन उस बेटी ने समझा, प्यार सिर्फ कहने की बात नहीं होती। जिंदगी में हर चीज परफेक्ट नहीं होती, लेकिन अगर नियत साफ हो तो जाली रोटी भी मोहब्बत बन जाती है।